नमस्कार। अगर आपको भी खांसी रात भर परेशान करती है और आपने सभी एलोपैथिक दवाइयाँ यूज़ करके देख ली हैं, तो आज बात करते हैं एक आयुर्वेदिक दवाई के बारे में, शीतोपलादी चूर्ण। शीतोपलादी चूर्ण एक आयुर्वेदिक दवाई है, जो आपको किसी भी मेडिकल स्टोर या पंसारी के यहाँ बड़ी आसानी से मिल सकती है। यह दवाई बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के खांसी को जड़ से ठीक करने में काफ़ी हद तक मदद करती है। लेने का तरीका: इस दवाई को आप 5-5 ग्राम सुबह-शाम शहद के साथ लें। ध्यान रखें, इस दवाई को लेने के बाद 1 घंटे तक कुछ भी न खाएँ-पिएँ। अगर आपको हमारी यह जानकारी अच्छी लगी है, तो फ़ॉलो करें। थैंक यू।